ये जब हमें बहुत भूख लगी होती है और हमारा पेट खाली होता है तो हमारे पेट से गुड़गुड़ की आवाज क्यों आती है? मुझे तो पता है इससे आवाज क्यों आती है। फिर क्यों आती है? क्योंकि बस इससे आवाज आती है ना। असल में ये आवाज सिर्फ पेट से नहीं आती, दरअसल हमारे मैदे और आंतों के पट्टे वक्फे वक्फे से सिकुड़ते हैं और अंदर मौजूद लिक्विड को आगे हरकत देते हैं। इस हरकत को माइग्रेटिंग मोटर कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। जब पेट खाली होता है तो अंदर ज्यादा जगह होती है, इसीलिए गैस और लिक्विड की हरकत की आवाज हमें ज्यादा साफ सुनाई देती है, क्योंकि उस आवाज को जज़ब करने के लिए वहाँ कुछ भी मौजूद नहीं होता।